Rupa, please pick up the phone. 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 इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको ये रिंगटोन पसंद आई या फिर आप ऐसा कौन सा भी रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हम पे कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे। आप वहाँ से इसे इजीली डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है इसे भी ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। देखिए इसका भी फायदा रहता है कि जब हम वीडियो डालते हैं तब आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाता है। यानी कि अगर हम सरल भाषा में बताएं तो आपको पता चल जाता है कि हाँ भाई वीडियो आ चुका है। जो लोग हैं जो हम पे कमेंट करते हैं, जरा इस बात को सुन लीजिए। आप लोग भाई कमेंट तो करते हुए इस नाम का या फिर और इस नाम का रिंगटोन बना दो, लेकिन आप यहीं पे बहुत बड़ी गलती करते हो कि आगे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। अब इस वजह से क्या प्रॉब्लम आता है कि जब हम वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो नहीं पहुंचता। तो आप ये वाली गलती मत करो, अभी जाओ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।